अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आज हम 5 खतरनाक तरीन हवाई जहाज़ों की लैंडिंग के बारे में बात करेंगे और देखेंगे कि पायलट्स ने किस तरह अपनी महारत के साथ हवाई जहाज़ों के तबाह हो जाने के बावजूद इनको ज़मीन पर लैंड करवाया। और इन हवाई जहाज़ों में मौजूद लोगों की जान का बच जाना किसी करिश्मे से कम नहीं था। आगे बढ़ने से कबल अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को बाकायदगी से मिलता रहे। लैंडिंग इन दी हैडसन रिवर। हवाई जहाज़ का सफ़र हर एक के लिए मुख्तलिफ एक्सपीरियंस रखता है। किसी के लिए ये अच्छा होता है और किसी के लिए बुरा। फ़र्ज़ करें कि आप हवाई जहाज़ के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं और हवाई जहाज़ के उड़ान भरने के कुछ ही देर बाद आपको पता चलता है कि जहाज़ के इंजन में आग लग गई है। तो आप क्या करेंगे और आपका रिएक्शन क्या होगा, जिसके बारे में अब हम बात कर रहे हैं। ये एक ऐसी ही हकीकत है जिसके बारे में कोई सोच भी नहीं सकता। यह हादसा न्यूयॉर्क की फ़्लाइट के साथ पेश आया। एयरबस A320 के उड़ान भरने के चंद मिनटों बाद परिंदे इसके इंजन के साथ टकरा गए और इंजन में आग लग गई। पायलट ने महसूस किया कि अगर जहाज़ को जल्द ही नीचे न उतारा गया तो सारे मुसाफिर मारे जाएंगे। इनके पास वापस लौटने का भी वक्त नहीं था क्योंकि आग शदीद हो रही थी। पायलट ने अक्लमंदी से काम करते हुए पास ही मौजूद नदी में प्लेन को लैंड करवा दिया और इस तरह इन्हें लाइफ गार्ड ने बचा लिया। पायलट के इस फैसले ने 6 क्रू मेंबर और 150 मुसाफिरों की जान बचा ली। ब्लाइंड प्लेन लैंडिंग। हम सब जानते हैं कि प्लेन में मुसाफिरों की सेफ्टी का इन्हसार पायलट्स के ऊपर होता है। यही वजह है कि मुश्किल वक्त में पायलट्स ही होते हैं जो हीरो बनकर सामने आते हैं। यूक्रेन पायलट्स जो कि तुर्किश कंपनी का जहाज़ उड़ा रहे थे, उन्होंने टूटे हुए कॉकपिट और कांच से कुछ न नजर आने वाले हालात में प्लेन लैंड करके दिखाया था। नाजुक हालात में प्लेन में मौजूद 120 मुसाफिरों और 6 क्रू मेंबर्स की जान पायलट्स की सेफ लैंडिंग की वजह से बच गई थी। इस सेफ लैंडिंग के हीरो थे पायलट अलेक्जेंडर ओपोपो। हवाई जहाज़ जब ज़मीन से तकरीबन 1200 मीटर की ऊंचाई पर पहुंचा तो ख़राब मौसम की वजह से कांच की खिड़कियां और कॉकपिट टूट गया। कांच में क्रैक की वजह से पायलट को कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था। शायद इसीलिए पायलट ने वापस जाने का फैसला किया। छोटी छोटी दरारों से अंदाज़ा लगाते हुए पायलट ने प्लेन को कामयाबी के साथ ज़मीन पर उतारा तो एक नई तारीख रकम कर दी। स्मोक क्लाउड लैंडिंग। बोइंग 747 हवाई जहाज़ लंदन से लेकर ऑकलैंड न्यूजीलैंड लंबे सफ़र पर जा रहा था। इस जर्नी के दौरान जहाज़ को 3 स्टॉप से होते हुए न्यूजीलैंड जाना था। वो 3 स्टॉप थे भारत, मलेशिया और ऑस्ट्रेलिया। मलेशिया से टेक ऑफ करने के बाद लोगों को पता चला कि कुछ न कुछ भयानक होने वाला है क्योंकि जहाज़ के अंदर से धुआं निकल रहा था। पायलट्स को हवाई जहाज़ के सामने कुछ चमकता हुआ भी नजर आ रहा था। दर हकीकत ऐसा तब होता है जब हवाई जहाज़ किसी तूफान से टकरा जाता है, लेकिन यहाँ पायलट्स को दूर दूर तक कहीं भी कोई तूफान का नामो निशान दिखाई नहीं दे रहा था। हवाई जहाज़ के चारों इंजन्स में आग लग चुकी थी। पायलट्स ने वापस जाने का फैसला किया। मौत का इंतजार कर रहे मुसाफिरों के लिए खुशी की खबर आई कि प्लेन का एक इंजन काम करने लग गया है और आहिस्ता आहिस्ता बाकी 3 इंजन भी ठीक हो गए हैं। ये वाकई ही एक करिश्मा था। आखिरकार ये प्लेन इंडोनेशिया में कामयाबी से लैंड कर गया। जांच के बाद पता चला कि ज्वालामुखी में आग की वजह से जो राख हवा में फैली थी, इसी की वजह से जहाज़ के इंजन में आग लगी थी। रूफलेस लैंडिंग। बोइंग 737 अमेरिकन फ़्लाइट जो 35 मिनट के इंतहाई छोटे सफ़र के लिए जा रही थी, इस छोटे से जर्नी में मुसाफिरों को ऐसे ख़तरनाक हालात का सामना करना पड़ेगा किसी ने सोचा भी ना था। फ्लाइट के टेक ऑफ के 30वें मिनट के बाद जब प्लेन 7300 मीटर की ऊंचाई पर पहुंचा तो हवा का दबाव कम होने की वजह से कुछ मुसाफिरों के सरों से छत ही उड़ गई। यानी प्लेन में बैठे मुसाफिरों के सर के ऊपर छत ही नहीं थी। इतनी ज़्यादा ठंड में मुसाफिरों को तेज़ हवाओं का सामना करना पड़ रहा था जिसकी वजह से वो घबरा गए। इससे भी बुरी बात ये थी कि प्लेन के 2 इंजन में से एक इंजन भी बंद हो गया। आखिरकार ये प्लेन अपने क्रू मेंबर्स और सारे मुसाफिरों के साथ मुकम्मल कामयाबी के साथ लैंड कर गया और इस एक्सीडेंट को तारीख के सबसे ख़तरनाक तरीन प्लेन एक्सीडेंट के तौर पर जाना जाता है। लैंडिंग ऑन बीच। बीच एक ऐसी जगह है जहाँ पर लोग अपना फ्री वक्त गुजारने के लिए जाते हैं। कैरेबियन सेंट मार्टिन आयरलैंड के माहू बीच पर वक्त गुजारने वाले सैलानियों को इस बीच पर बहुत कुछ देखने को मिलता है। इस बीच के बिल्कुल सामने एक इंटरनेशनल एयरपोर्ट मौजूद है। इस एयरपोर्ट पर लैंड होने वाले प्लेन इस बीच से सिर्फ 10 मीटर की ऊंचाई से होकर गुजरते हैं। जेट इंजन से निकलने वाली हवा बेहद स्पीड से निकलती है। एयरपोर्ट के एहलकारों की जानिब से मिलने वाली वार्निंग के बावजूद लोग इस तेज़ हवा का मज़ा लेने का मौका नहीं छोड़ते।
यहाँ पर लैंड होने वाले प्लेन की हर लैंडिंग लोगों के लिए बेहद ख़तरनाक होती है। तो दोस्तों, ये थी दुनिया में अब तक होने वाली इंतहाई ख़तरनाक और होलनाक लैंडिंग। आप लोगों को इन लैंडिंग्स में से सबसे ख़तरनाक लैंडिंग कौन सी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। नई आने वाली वीडियो में मिलेंगे नई और अमेजिंग इंफॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।